अगर मैं आपको बताऊं कि अब आपकी मेमोरीज पर भी पैसा लगेगा तो आपको कैसा लगेगा? जी हाँ, स्नैपचैट ने अब आपके फोटो स्टोर करने के लिए पैसे लेने शुरू कर दिया है। नमस्कार, यह है छोटा समाचार। आज हम विचित्र समाचार के एपिसोड 2 में हैं और भारत को सिविक सेंस समझाने की एक छोटी सी मुहिम में हैं। इस बार मानसून में रावण जलने से पहले डूब गया। न जाने कितने जगहों पे अभी रावण के पुतले जो जलाने के लिए तैयार किए जा रहे थे वो बारिश के कारण गीले हो गए और डूब गए। अगले विचित्र समाचार ये है कि कर्नाटक में एक बाबा हैं जो 33 सालों से रोज 7 से 8 लीटर इंजन ऑयल पीकर जिंदा है और उनका मानना ये है कि ये लॉर्ड अयप्पा की देन है। मुझे तो बस ये जानना है कि ये इंजन ऑयल कौन सा है जो इतनी एनर्जी दिए जा रहा है। हिमाचल के एक प्रिंसिपल ने एक चेक लिखा जिसपे उन्होंने लिखा था 700 रुपीज। उसकी स्पेलिंग सुन लीजिए, SAVENHARENDRA, सवन हरंदर। चेक का क्या हुआ? चेक बाउंस हो गया, होना ही था। गोवा एयरपोर्ट पर फ्लाइट डिले हो गई। लोग गुस्सा करेंगे? नहीं नहीं, लोग गरबा करेंगे। जी हाँ, फ्लाइट डिले होने के बाद लोगों ने वहाँ गरबा करना शुरू कर दिया। आप उस वीडियो में देखेंगे तो बाकी के लोग काफी अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं। ये चीज दिखाती है कि भारत में अभी भी सिविक सेंस की काफी कमी है। कमेंट कीजिए कुछ ऐसे ही समाचार जो हम अपने नेक्स्ट विचित्र समाचार के एपिसोड में डाल सकेंगे और बताइए कि आपका फेवरेट कौन सा था।